हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सियास किचन। आज हम बनाएंगे वेज चीज मैकरोनी पास्ता। हमें चाहिए मैकरोनी, वेजिटेबल्स, बटर और चीज। पहले मैकरोनी को पानी में डाल के अच्छे से बॉईल करेंगे। मैकरोनी सॉफ्ट हो जाए तो पानी निकाल देंगे। अब पैन में थोड़ा सा बटर डालते हैं। ऐड करते हैं। वाह! सब्जियों को अच्छे से रोस्ट करते हैं। जब सॉफ्ट हो जाए तो मैकरोनी ऐड करते हैं। फ्रेंड्स, पास्ता ऑलमोस्ट रेडी हो गया। अब हम मैकरोनी ऐड करते हैं और ऊपर से चीज। वाह, कितना क्रीमी। अब थोड़ा चिली फ्लेक्स और ओरिगानो मिक्स करके सर्व कर देते हैं मेरे फ्रेंड्स बनी के लिए। बहुत टेस्टी है सिया। थैंक यू बनी। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब सियास किचन। बाय बाय। लव यू। Sia's Kitchen.